नज़ला ज़ुकाम बलगम जब हो जाता है तो ऐसे लगता है दिमाग में हो गया है, सर में ऊपर भारी भारी लगता है, जिसकी वजह से सर में दर्द रहने लगता है। तो क्या करेंगे? बेटा, एक तो बलगम के लिए सबसे अच्छी चीज़ है मुनक्के ले लो, बड़ी वाली जो किशमिश होती है। रोज़ाना सुबह एक किशमिश लो, उसमें चीरा लगाओ, उसमें काला नमक लगाओ, लगा के तवे पे गरम करो, मैं नमक के तवे पे गरम करके अब खा लिया करो। तुम्हारी जो बलगम जमा हुआ है ना, उसकी उल्टी होगी। और पैरों के नीचे थोड़ी सी प्याज मल लिया करो तो सर में दर्द नहीं होता। थोड़ी सी